तो गाइस यार, मेरे दोस्त के लिए इस वीडियो को लाइक जरूर करना और नीचे कमेंट करना कि ये आपको कैसी लगी, ठीक है। और सब्सक्राइब कर देना यार, कितना बड़ा फर्क है ना। इतने लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है और इतने लोगों ने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया। वीडियो देखते बस भाई, करना क्या, एक बटन ही तो दबाना है। बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगी, हर वीडियो के अंदर कुछ नया देखने को मिलेगा। और क्या चाहिए लाइफ में, और क्या